बार बार बोल रहे हैं, पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए। हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आईएएस बनो और देश को संभालो। एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, सुके। ऐसे में बड़ा सख्त लौंडा हूं, लेकिन यार यहाँ में पिघल गया। पैसा ही पैसा होगा। क्या बोला तूने? नहीं, पहले क्या बोला? चल चलो जाके इलाज कराओ अपना। पागल औरत, तुझे अक्ल है? तू क्या बोल रही है? चुप हो जा, 7वीं फेल। चुप, एक शब्द नहीं बोल। मैं क्या करूं फिर, जॉब छोड़ दूं? समझ रहे हो ना? बड़ा हरामी हो बेटा। भाई मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। Oh my God! Wow! अबे साले, तभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। अरे कहना क्या चाहते हो? कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। तो रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने। ओ भाई, मारो मुझे, मारो मुझे, मारो। नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है। ऐसे तो नहीं होता है। बाप को भेज, तेरे बस की बात नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। Yeah, boy. No, God, please, no!